तो चलिए बनाते हैं आज मिल्क शेक स्वीट डिश। बहुत ही मज़ेदार ये डिश बनकर तैयार होता है, तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मिल्क को अच्छे तरीके से हम गर्म कर लेंगे और इसे अच्छे तरीके से चम्मच से चलाते रहेंगे। और फिर यहाँ पे हम अच्छे फ्लेवर के लिए डालेंगे 2 इलायची। इलायची को यहाँ पे मैं चूर करके डाल रही हूँ, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और यहाँ पे 2 चम्मच शुगर ऐड कर देंगे और इसे मैंने फाड़ने के लिए नींबू का रस इस्तेमाल किया था और ये बहुत ही अच्छे तरीके से फट गया था और बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार हुआ था। गरमा-गरम इसे मैंने सर्व किया, एन्जॉय किया, ये वाक़ई बहुत ही मज़ेदार बना था। तो आप भी फटाफट जाएँ और इसे ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी ये बनता है और अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स के साथ सर्व कर लें। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और